हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं मनीष देव स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल मेडिकल टेक साइंस में। और आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही उपयोगी मेडिसिन लेके आया हूं। यह टैबलेट जिसका नाम फेसेंड्रिल LM है। यह टैबलेट जिसमें कई तरह के केमिकल इंग्रेडिएंट्स मिक्स हैं, जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं। इसमें पहला केमिकल इंग्रेडिएंट्स है मोन्टेलोल कास्ट सोडियम एंड दूसरा केमिकल है लेवोसिट्राजिन हाइड्रोक्लोराइड टैबलेट। यह टैबलेट किसी भी तरह की एलर्जी से संबंधित बीमारियों में दिया जाता है। यह फेसेंड्रिल LM टैबलेट एक कॉम्बिनेशन की दवा है जिसका इस्तेमाल आप एलर्जी से संबंधित किसी भी बीमारी में दे सकते हैं, जैसे नाक बहना, बंद नाक, छींक आना, खुजली होना, सूजन आना, आँखों से पानी आना और सांस लेने में परेशानी या तकलीफ होना आदि के इलाज में इसका उपयोग किया जाता है। यह श्वास मार्ग में सूजन को कम करता है, जिससे आपको सांस लेने में आसानी होती है। इसमें जो कि मोन्टेलोकास्ट 10 mg और लेवोसिट्राजिन 5 mg मिला है। यह टैबलेट का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर या किसी हेल्थ एक्सपर्ट की सलाह जरूर ले लें।